फायर की वॉशिंग मशीन है जो कि फॉर सेल है। ज़बरदस्त कंडीशन के अंदर है। कंडीशन के अंदर स्कोरिंग के अंदर बात की जाए तो 8/10 इसकी कंडीशन है। सिर्फ वाटर जो ड्रेनेज वाला पाइप है वो लगाना है। आज तक ओपन नहीं किया गया। रिपेयरिंग की कोई ज़रूरत नहीं। कीमत थोड़ी बहुत आगे पीछे हो सकती है। लोकेशन इसकी वाटल होम्स हाउसिंग स्कीम लाहौर है। 20,000 रुपये इसकी डिमांड है। इसके ओनर की डिटेल पहले कमेंट के अंदर है। आप उससे मज़ीद किसी भी किस्म की डिटेल ले सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।